हेलो गाइस, आज हम लोग आए हुए हैं मेन एलटी पैनल। ये देख रहे होंगे, ये हमारे पैनल रखा हुआ है इलेक्ट्रिकल का। आज हम लोग डिस्कस करेंगे कैसे केबल का टर्मिनेशन होता है और उस केबल को कैसे ज्वाइंट करते हैं। आज इस बारे में पूरा डिस्कस करेंगे। ये है अपना पूरा केबल को हमने पैनल का रूम कि ऊपर साइड से जहाँ तक का पैनल का सीट होता है उसको हम लोगों ने कट किया। उसके इंसुलेशन को, उसके आर्मर्ड को कट करने के बाद ग्लैंड को हम लोगों ने उस पे लगाया। और हमारे हाथ में ये है केबल का ग्लैंड है। ये साइज है 300 का। तो 300 के केबल में ये सिंगल कंप्रेशन ग्लैंड है। इसमें हम लोग 70 mm का या 65 mm का भी ग्लैंड लगाया जा सकता है। निकाल दिया है। ये कितना कटिंग करना होता है इसका पीवीसी का, वो डिपेंड करता है इस हमारे थिम्बल पे, जिसको हम लोग इसी के एरिया के अकॉर्डिंग जितना ये इसका यहाँ तक का जगह बनता है उतना ही हम लोग केबल का इंसुलेशन काटते हैं और इस तरह से पहनाया जाता है। उसके बाद इसका पंचिंग किया जाता है। अब ये थिम्बल लग गया है। अब इसको हम लोग हाइड्रोलिक क्रिम्पिंग मशीन से इसको क्या करेंगे, मिनिमम 3 जगह पे या उससे ज्यादा अगर का है उतने जगह पे हम लोग इसका पंचिंग करते हैं। उसी में लगा दो। ये देखिए हम लोगों ने, ये है, इसको बोला जाता है क्रिम्पिंग मशीन। और ये इसका गुटका 300 का केबल का, 150 का केबल का, 240 के केबल का इसका गुटका आता है। हम लोगों ने गुटका फिट कर दिया है। और ये देखिए हाइड्रोलिक क्रिम्पिंग मशीन क्या कर रहा है, इसको धीरे धीरे प्रेस करके उसको पंच करेगा, जिससे हमारा थिम्बल जो है वो बाहर साइड में नहीं निकल पाता है। बोल्टिंग के साथ में उसको ज्वाइंट किया जाता है।